फ्रेंड्स ये है तूता। 100 ग्राम तूता को लेके पानी के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया गया है और इसका इस्तेमाल मैं वीडियो पे बताऊं। तो फ्रेंड्स बहुत टाइम ऐसा भी होता है कि चीक्स का जो साउंड है कोई भी कीमत से नहीं जाता है। मतलब कोई भी एंटीबायोटिक आप इस्तेमाल कर रहे हो, कोई भी डिसइंफेक्टेंट स्प्रे कर रहे हो, तो उससे भी साउंड का जो प्रॉब्लम है वो नहीं जा रहा है, वो खिंच खिंच करके साउंड कर रहा है। ऐसा प्रॉब्लम अगर आपके फार्म में भी है, अगर कोई चीक्स खिंच खिंच कर रहा है तो उसका नाक को एक बार प्रेस करके देखिए। अगर सर्दी आ रहा है तो ठीक है, एंटीबायोटिक उसको दीजिए। अगर सर्दी नहीं आ रहा है तो तूता को स्प्रे कर दीजिए चीक्स के ऊपर। शाम के टाइम में 10 लीटर पानी के साथ 100 ग्राम तूता को अच्छी तरह से मिक्स करके चीक्स के ऊपर स्प्रे कर देने से ये जो प्रॉब्लम है ये ख़त्म हो जाता है। ऐसा ही सिम्टम मेरे साथ भी हुआ था। मैंने चीक्स के ऊपर उसको स्प्रे किया तो मुझे अच्छा रिजल्ट देखने के लिए मिला। तो सोचा कि आप सभी के साथ एक बार शेयर कर दूं। ऐसा कुछ हो रहा है तो आप भी उसको इस्तेमाल कर सकते हो। ऐसे वीडियो मैं हर रोज़ देता रहता हूं, तो कोई अगर मेरे चैनल पे नया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगने पर प्लीज़ लाइक कीजिए।